अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू गोट फ्लिक्स। मेरा नाम है इरफान शेख, RM गोट फार्म बदलापुर से। मेरे साथ है वलीद, जिनका डैनी ऑफिशियल इंस्टाग्राम पे पेज है। आज हम आए हैं समाया गोट फार्म पे इरफान भाई से मिलने और काफ़ी चीज़ें डिस्कस करने, उनके जो फ्यूचर को लेके क्या प्लान्स है, पास्ट में वो उनका क्या एक्सपीरियंस था, कैसे एक स्ट्रगल करके वो आज यहाँ तक आए हैं प्रेजेंट में। ये सारी चीज़ों को लेके इंशाल्लाह ये वीडियो रहेगी, काफ़ी मज़ा आएगा, काफ़ी नॉलेजेबल, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको गेन में होगी इस वीडियो के साथ इंशाल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग ये पूरा वीडियो देखेंगे स्टार्ट टू एंड, और अल्लाह से ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को काफ़ी मज़ा आएगा। आज हमारे साथ है इरफान भाई, समाया गोट फार्म वाले। माशाल्लाह एक नामचीन हस्ती है, उनको किसी के पहचान या तारुफ कराने की ज़रूरत नहीं है। इरफान भाई से आज फार्म पे मिलके अपन बात करेंगे इंशाल्लाह कि कैसी इनकी जर्नी रही है यहाँ तक की, आगे क्या प्लान्स हैं इनके फ्यूचर में, पास की गलती से क्या सीखे, क्या इम्प्रोवाइजेशन करेंगे आगे अपने फार्म में, और क्या तैयारी है, कैसा रहा सीज़न। ये सारी चीज़ों पे इंशाल्लाह इरफान भाई के साथ आज अपन बात करेंगे और देखेंगे। इरफान भाई, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो माशाल्लाह आज पहली बार अपनी मुलाकात हुई है, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आगे ये चीज़ें बॉन्ड और अपना बढ़ेगा इंशाल्लाह। और मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा कि अपना सीज़न कैसा रहा 2025 का। सीज़न तो माशाल्लाह अपना बहुत अच्छा रहा भाई। मेरे जो भी बड़े बकरे थे अल्लाह का शुक्र है बिक गए। मोस्टली हम लोग लॉट वगैरह नहीं लाते, अच्छा, साल भर बकरे पालते हैं, उसको रमज़ान से बेचना चालू करते हैं। हाँ, और अपना मोटिव एकदम अलग रहता है भाई, वो लॉट ला के कंटिन्यू गाड़ी पे गाड़ी देने वाला मामला नहीं रहता है। क्वालिटी में काम करते हैं। अपना क्वालिटी में काम रहता है। जो बकरे अपने जो अपन मतलब जो अपनी मेहनत जिस पे रहती है कि भाई ये साल भर अपन पाल रहे उसी को अपन बना रहे, ठीक है, मतलब अपना एक मेहनत दिखाना चाहते हैं। हाँ मेहनत रहती है। और सबसे बात अच्छी है कि भाई आज लोग क्वालिटी मांग रहे हैं। अब तो गाड़ी पे गाड़ी बेचना तो ठीक है, सब करते ही है धंधा भाई से। जो नई बकरेबाज है ना भाई, वो भी कुर्बानी में धंधा करता है बराबर, हर साल देखने को मिलता है। और माल बिकना नहीं बिकना सामने वाले का, जिसका माल है उसके हाथ में रहता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि अपने सारे बड़े बकरे बिके, तो सीज़न बहुत अच्छा रहा, बहुत मज़ा आई माशाल्लाह। काफ़ी अच्छे बड़े बकरे, मेरे नामचीन बकरे मेरे फार्म से जैसे हर साल निकलते हैं। ये साल अल्लाह ने अपने को इतनी इज्जत दिया कि ये साल इंडिया का सबसे वन ऑफ द हैवीएस्ट अंडुल अपन ने अपने फार्म से निकला है भाई। रिकॉर्ड बनाया उसने, शमशेरा। माशाल्लाह शमशेरा को मतलब लोगों को ऐसा लगता है सेल्फ फीडिंग पे 160 किलो लेके जाना, मैं मानता हूँ बहुत बड़ी बात है। और वो चीज़ जो है, आपका एक्सपीरियंस, शमशेरा की जर्नी कैसी रही है आपकी? शमशेरा की जर्नी ऐसी है ना भाई कि वो बकरा जब मेरे फार्म पे आया था 120 किलो का बकरा आया था भाई, ठीक है। और अपने इमरान भाई कुवैत वाले हैं, उनका बकरा था। अच्छा, अपना बकरा नहीं था, पलाई पे था, कस्टमर का बकरा था। और जब बकरा आया तो उस टाइम पे ईद में मैंने उसको एक अमान भाई की वीडियो में डाल दिया था। अच्छा। मतलब ओवरव्यू में तो उस टाइम अमान भाई को बकरा बहुत अच्छा लगा। बकरा आया तो मैं बोला ये बकरा ऑलरेडी इतने एज पे है भाई, और मतलब ठीक है पल जाए जैसा जो बन जाए। अब तो उसकी एक्सपेक्टेशन जो बोलते हैं ना भाई, इसमें एक कहानी इसमें ये भी है कि बकरा कभी भी बन सकता है, कभी भी बन सकता है। और उसकी जर्नी ऐसी थी कि जब आया उसके बाद उसको बकरे को स्किन इन्फेक्शन हो गया भाई। अच्छा। और उसके बाद वो बकरा आ गया डाउन, 100 किलो पे आ गया। 100 किलो पे आ गया तो उसके बाद अब ऐसा हुआ कि भाई उसके मैंने बाल उतरवा दिया, काफ़ी उसके पीछे इलाज किया। किसी ने कहा उसको टेटनस हो गया है, मैं और टेंशन में आ गया, इतनी बड़ी चीज़ है किसी की। अब वो मैं बोल दिया इमरान भाई को, भाई चल रहा है, बस समझो चल रहा है। और उसके बाद वो बकरा वापस से अपने वज़न पे आया जब वो ठीक हुआ। तो मेरा करीबन बारिश के बाद समझो 3 महीना ख़राब हो गया, मेरे पास और कम टाइम बचा। हाँ, जो आखिरी के फिर सीज़न में टाइम कम बचा। तो मैं बोला अब ठीक है, अब ये बकरा जैसे तैसे मतलब थोड़ा चढ़ा ले गए। लेकिन वो बकरा 2 महीने में भाई 24 किलो प्लस। माशाल्लाह, ये अल्लाह की देन थी। बोलते ना भाई, अल्लाह जिसको चाहे जहाँ से चाहे वहाँ से इज्जत और जिल्लत देने वाला बेशक अल्लाह है। उस साल मतलब जो साल गया वो लोग, उस साल लोगों ने मतलब गुजरी को काफ़ी बोले थे, गुजरी बड़े बड़े गुजरी दिखाएंगे, सबने बोले थे, अल्लाह के सबने दिखाई थी। और वो बकरा कोई रेस में था ही नहीं भाई, वन साइड वो अपना बकरा अलग ही था।
लोगों ने भी बहुत ये- बड़ी बात है ना इरफान भाई, मतलब बहुत बड़ी बात 160 किलो सेल्फ पे ले मैं भी जाना मैं बोल बहुत रहा हूँ, मैं बड़ी भी बिलीव नहीं करता हूँ। फिर उस पर एलिगेशन भी लगे भाई, कांटे का झोल है, कांटे का, उसके बाद बकरे को पंच किया गया है, अच्छा, बहुत सारे एलिगेशन लगे। चलते हैं जब रास्ते पे हाथी चलता है, वो वाली कहावत तो है, बस बस भाई, मेहनत किसी को नहीं दिखती है। एलिगेशन देखो भाई, मैं बोलता हूँ हर फार्म वाला मेहनत करता है, हर फार्म वाले के दरवाजे पे अल्लाह अच्छी चीज़ नवाजता है, बेशक। और वो किसी को नहीं वो चीज़ करना चाहिए कि भाई इसकी आवाज़ कैसे क्यों बनी है, अल्लाह उसको और देवे। और देवे, ये नीयत चीज़- साफ रखेंगे तो तुम्हारे बस, में, बस। तुम्हारे घर में भी बरकत होगी। बरकत होगी, बेशक भाई। तो वो बकरा माशाल्लाह है, फिर वो चलता गया माशाल्लाह, अल्लाह ने उसको ये मुकाम पे लाया कि भाई वो बकरा इतना बड़ा हो गया ये वजन पे। तो उसके बाद मैंने कहा कि भाई ये बकरा तो माशाल्लाह हिस्ट्री बना देगा, और यकीन जानो और बनाया ना भाई, भाई, 160 यकीन किलो जानो सेल्फ पे वो बकरे बहुत को बड़ी वलीद बात भाई ने भी कई बार आके देखे हैं, है। हाँ, और वो बकरे को यकीन जानो वो बकरा कहाँ पला था भाई, बाड़े में, बाड़े। लास्ट वाला जो अपना बाड़ा है स्पेशल ओपन डाइट वाला, नहीं, जो बकरे में जो बाकी बकरे खा रहे वही सब बकरे। बकरे वही में, कहा। और कोई स्पेशल डाइट नहीं थी उसको भाई। तो- तो बोलते ना, इससे ये साबित होता है कि कोई भी पालेगा कस्टमर ये ना सोचे हुए कि मैं उसको ये खिला दूंगा वो खिला, वो कैपेसिटी बकरे के अंदर होती है। बराबर फार्म वाला हर बकरा चाहता है बने हुए, बराबर। तो अभी मैं भी एक फार्म वाला हूँ, मैं खुद ये चीज़ अगर सुन रहा हूँ ना, जो मैंने सुना था वो टाइम पे जब मैंने वीडियो वगैरह देखी थी, तो मेरे खुद के लिए बहुत शॉकिंग चीज़ थी कि सेल्फ पे लेके जाना बहुत बड़ा एक बोले तो अचीवमेंट है इस फील्ड में, और ये हर किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन जैसा इरफान भाई ने अपने खुद के क्रेडिट नहीं लेते हुए अल्लाह को हाजिर नाजिर रखा कि अगर अल्लाह की मर्ज़ी होगी तो बकरा बनेगा, उसको कोई स्पेशल डाइट नहीं। ठीक है, मेरा एक सवाल है इरफान भाई कि जब आपको समझ में आया कि माशाल्लाह बकरा अब अच्छा चल रहा है, तो उसके बाद आपने कुछ चेंजेस किए थे उनकी लाइफ पे? नहीं किए थे, क्योंकि इमरान भाई जो थे उन्होंने ये बोले थे मेरे को कि इसको मार दो खस्सी अच्छा, पंच जब कर बकरा दिया। खराब हुआ। हाँ। तो मैंने बोला इमरान भाई टाइम चला गया है, अपने पास बहुत कम टाइम बचा है। तो उन्होंने बोला बकरे को भराई कर दो। मैंने अच्छा। बोला भराई मेरे को छोड़े हुए 2 साल हो गए, बराबर। भराई नहीं करता हूँ भाई किसी बकरे को, क्या होगा। मैंने भराई छोड़ने का रीज़न ये है भाई कि आप फार्म पे एक बकरा भरोगे, लोग हर अच्छे बकरे को बोलेंगे ये भराई का किया हुआ बकरा है। बराबर, नाम वो तो हो सबसे जाता बड़ी चीज़ एक वो है भाई, और आज अल्लाह इतने बड़े बड़े बकरों से सबको नवाज रहा है, मेरे को ही नहीं हर किसी को, जितने बड़े बकरेबाज है छोटे हैं सबको अल्लाह सबको बड़े बकरे दे रहा है। है। बेशक, तो वो एलिगेशन फिर लगने लग गया, तो फिर मतलब नहीं है, तो मेहनत फिर जाया हो जा रही है ना, वो जाया दिख हो रहा है जा कि रही है। इजी अचीवमेंट हो रहा है, मतलब वो 2 तो महीना मैंने 3 तो महीना कोई आखिरी के changes भराई नहीं कर लगा। दी। मैं क्या बोला, अब इसको अल्लाह चला रहा है, बेशक। मैं उसमें कुछ करूंगा तो फिर वो ऐसा हो जाए कि भाई ये बकरा वापस खराब हो गए। हाँ, तो उसको अल्लाह मैंने- आपने अपनी नीयत नहीं खराब की, तो उससे माशाल्लाह अल्लाह ने भी आपको नवाजा बेशक। माशाल्लाह। हाँ, एक हिस्ट्री फिर बनाया लोगों उस ने बकरे ये चीज बोला कि उस बकरे को तुमने ऐसे ओपन छोड़ दिए, उसको तुमने वो वैल्यू नहीं दिए, उसको कहीं छुपा के रखना चाहिए, कुछ उसको एक्स्ट्रा चलाना चाहिए, वो बकरा और जा सकता था। हाँ। मैं बोला भाई इससे ज्यादा और क्या लेके जाएंगे, ये मेरे लिए इतनी बड़ी अचीवमेंट है। मैं यहाँ पे एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि अभी जब हम लोग फार्म टूर कर रहे थे ऐसे पर्सनली, तो इरफान भाई को मैंने बोला कुछ चीज़ें दिखाए, तो ये तो छुपाने वाली चीज़ें बताने वाली नहीं। तो इरफान भाई का जवाब ये था कि क्या क्या छुपाएंगे और क्या क्या कितना छुपाएंगे। कितना छुपा है। मतलब ये है कि ये इंसान कोई चीज़ छुपा के नहीं पालता है, माशाल्लाह से जो इनके साथ जुड़े हुए हैं उनको सारी चीज़ें ओपन है, ऐसी हाँ, कोई बात जो नहीं है। देखो अभी कैसे एक